दोस्तों अपनी चाय तैयार है और आज मैं आपको दिखाता हूँ हम ये चाय पीने कहाँ वाले हैं। जस्ट वेट कीजिए 1 मिनट। चाय बन गई है, चाय लेकर चलते हैं। आपको बाहर का नज़ारा दिखाता हूँ कि कैसा माहौल है। दोस्तों गर्मा गर्म चाय, इतनी स्नो, मेरा नहीं ख्याल आपको किसी और ने ऐसा वीडियो कोई दिखाया होगा। चलिए अब शांति से चाय पीते हैं और स्नो का मज़ा लेते हैं। हम्म गाड़ियाँ भी स्नो में दबी हुई हैं। देखिए कितनी स्नो है और गर्मा गर्म चाय।